5 tips to load your dishwasher like a pro to get that squeaky clean चमचम बर्तन। फर्स्ट, प्लेट्स एंड बाकी यूटेंसिल्स हमेशा अंदर की तरफ स्प्रे आर्म को फेस करके लगाएं। वाटर रीच बेटर होगी एंड मेक श्योर स्प्रे आर्म ब्लॉक ना हो। सेकंड, यूटेंसिल्स को 45 डिग्रीज के एंगल पे अरेंज करें। इससे आपको ज्यादा बर्तन डालने का स्पेस मिलेगा एंड क्लीन भी बेटर होगा, मतलब बहुत सारे क्लीन बर्तन इन वन गो। थर्ड, बर्तन को डिशवॉशर में डालने से पहले लेफ्ट ओवर फूड को डस्टबिन में फेंक इफ नीडेड रिंस। इससे मिलेगी बेटर वॉश एंड लॉन्ग लाइफ ऑफ डिशवॉशर फिल्टर्स। फोर्थ, लोड करते टाइम मेक श्योर कि कोई यूटेंसिल्स ओवरलैप ना हो, सबके बीच में एनफ स्पेस हो फॉर वाटर टू फ्लो। अगर यूटेंसिल्स चिपकी रहेगी तो डर्टी वॉश। फिफ्थ, बड़े बर्तन हमेशा नीचे के ट्रे में अरेंज करें एंड डेलिकेट प्लास्टिक्स एंड छोटे बर्तन ऊपर के ट्रे में। लास्ट में चुटकू बुटकू बर्तन आप ऊपर से डाल सकते हो। लोड स्मार्ट, क्लीन स्मार्टर। कमेंट फॉर पार्ट 2। चेक द रिलेटेड वीडियो फॉर मोर डिटेल्स।